कहाँ छुपे हो तोते महाराज। मम्मी के पैर में ज्यादा घुसा जाके। क्यों, मैं मार रहा हूँ क्या मिठू? ले, एक हाथ अब तक बैठ के ये ले, ये ले, ये ले, ये ले, ले, ले। हाँ खा ले, वहीं बैठ के खा ले। छुपाई है तो छुपे ही रहे, बाहर नहीं निकलेगा। खा ले, ले तुली। कहाँ चले? वो देखो घुस गया अंदर। पिंजरे ही पसंद है, बाहर नहीं घूमेगा।